पाणीपाग विभाग कही जे भारतर अनेक स्थान में मौसुमी सक्रिय अच्छी एवं प्राय सारा देश में प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। पाणीपाग विभाग अनुଯାयी आगामी 6 ରୁ 7 दिन मध्य उत्तर पश्चिम मध्य एवं पूर्व मध्य प्रदेश पश्चिम उत्तर प्रदेश एवं पूर्व राजस्थान विच्छिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। विशेषकर पूर्व एवं मध्य भारतर विच्छिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। 7 जुलाई मध्य प्रदेश विदर्भ छत्तीसगढ़ भली किछि राज्यर विच्छिन्न स्थान में प्रबल वर्षा हेबो। जुलाई 3 ରୁ 5 मध्य बिहार पश्चिमबंग एवं सिक्किम झारखंड ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबो। जुलाई 5 ରୁ 7 मध्य प्रदेश रे अत्यंत प्रबल वर्षा सतर्कता जारी करा जायछि। जुलाई 3 एवं 4 मध्य झारखंड एवं ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबो। उत्तर पश्चिम भारत एवं पूर्व राजस्थान विच्छिन्न स्थान में अत्यंत प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। जुलाई 3 ରୁ 7 मध्य हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड पूर्व राजस्थान पृथक स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। जुलाई 5 पर्यंत उत्तर प्रदेश, जुलाई 5 ରୁ 7 मध्य पंजाब हरियाणा एवं चंडीगढ़ रे वर्षा हेबो। जुलाई 3 ରୁ 4 मध्य पश्चिम राजस्थान एवं जुलाई 3 ରୁ 5 मध्य हिमाचल प्रदेश रे बहुत प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। जुलाई 3 रे उत्तराखंड, जुलाई 6 एवं 7 रे पंजाब, जुलाई 2 ରୁ 7 रे हरियाणा, जुलाई 3 रे उत्तर प्रदेश एवं जुलाई 4 रे पूर्व राजस्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। आगामी 6 दिन मध्य कोंकण एवं गोवा, मध्य महाराष्ट्र घाट अंचल, गुजरात क्षेत्र पृथक स्थान में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा एवं सौराष्ट्र एवं कच्छ रे प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। उत्तर पूर्व भारतर अधिकांश स्थान में झड़ और वज्रपात सहित हालुकारु मध्यम वर्षा होबार संभावना अच्छी। 3 जुलाई रे उपकूल आंध्र प्रदेश रे, 3 ରୁ 5 जुलाई मध्य तेलंगाना रे, 3 ରୁ 7 जुलाई मध्य उपकूल एवं उत्तर आभ्यंतरीण कर्णाटक रे, 4 ରୁ 7 जुलाई मध्य दक्षिण आभ्यंतरीण कर्णाटक रे प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट, श्रीक्षेत्र टीवी।